आप देख सकते हैं क्या चीज़ है, कुछ इंडोनेशिया का फूड है। आप में से किसी ने भी अगर ये खाया हो तो कमेंट करके बताना क्या लगता है, ये बताना भाई साहब। ये डिफरेंट ये कुछ देख सकते हैं आप लोग, ऊपर देख सकते हैं 7 हैं। और तो आपको इसी तरीके की वीडियो और भी देखनी है तो हमारे चैनल को फॉलो करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, लाइक करो। ये देख सकते हैं भाई साहब क्या चीज़ है ये।